अरे बिरजू भैया, कहाँ चल दिए? और आजकल बड़े परेशान दिखते। अम्मा बाबूजी ठीक है ना? हाँ राधे भैया, सब कुशल मंगल। अरे बिरजू भैया, जिस किसान का खेत जोतने लायक हो और जुताई के समय किसान खेतों से बाहर हो, वो किसान कैसे खुश होगा, कैसे मंगल होगा? क्या तकलीफ है? चलिए बताइए मुझे, आइए। सीजन टाइम है और जुताई के वक्त ही ट्रैक्टर को शहर लेकर जाना है सर्विस कराने। अब आने जाने में डीजल का खर्चा तो होता ही है, और न जाने मेरे पहले कितने ट्रैक्टरों की लाइन लगी होगी वहां पर। बड़ी झंझट का काम लगता है ये कभी कभी। बिरजू भैया, ट्रैक्टर की सर्विस करवाने आप सर्विस सेंटर जाते हो? हाँ, तो इसमें चौंकने वाली क्या बात है? ट्रैक्टर को सर्विस कराने के लिए सर्विस सेंटर नहीं जाएंगे तो क्या सिनेमा हॉल जाएंगे? और हाँ, प्यासा कुएं तक जाता है, कुआं प्यासे तक नहीं आता। बात तो बिरजू भैया एकदम सही बोली आपने, लेकिन अगर मैं ये कहूं कि कुआं प्यासे के पास आ जाए तो यह असंभव है। अरे बिरजू भैया, जिसके खेतों में महिंद्रा ट्रैक्टर होता है ना, उस किसान को खेतों में पसीना बहाना चाहिए, सर्विस सेंटर में नहीं। अरे बिरजू भैया, सर्विस तो हम भी करवाते हैं, पर कभी सर्विस सेंटर नहीं जाते। अरे सर्विस सेंटर खुद हमारे पास आता है जहां हम चाहते हैं। बस मैं तो मोबाइल पे उंगलियां घुमाता हूं और सर्विस हो जाती है। पर राधे भैया, मोबाइल पे उंगली घुमाने से ट्रैक्टर कैसे सर्विस हो सकता है? ऐसे भैया, हमारे पास ना महिंद्रा का ऑन साइट सर्विस ऐप है। हमको सिर्फ जगह बतानी है, दिन बताना और समय बताना है, बस हो गया। पर सच में क्या मैकेनिक आएगा? क्यों नहीं आएगा बिरजू भैया? मैसेज आ गया, अब बटन दबाओ, मैकेनिक से बात हो जाएगी। चलो देखते हैं आपकी उंगलियों का कमाल। बोला तो था आएगा, कब पहुंचेगा ये देखते हैं। अरे बिरजू भैया, आपने हमारी उंगलियों का कमाल देखा है, इस ऐप का कमाल नहीं देखा। भैया, मैकेनिक कब निकला है, कहां पहुंचा है, ये सब बताता है। चलो देखते हैं मैकेनिक कहां पहुंचा है। हाँ भैया, चौराहे पे पहुंचा हूँ साहब, पहुंच रहा हूँ बस। लो आ गया। मैकेनिक है? हाँ मैकेनिक है। महेश तुम हो, अच्छा हो यार तुम आ गए। तुम ट्रैक्टर को जानते भी तो। ये लो। हो गया? ठीक है, जाओ। अरे वाह। देखा बिरजू भैया, बैठे बैठे सर्विस हो गई ना, डीजल का खर्चा बचा, समय बचा और मेहनत भी बची। हुआ ना असली फायदा। अब सब कुशल मंगल होगा ऐसे लगता है। बिल्कुल। अरे महिंद्रा का ऑन साइट सर्विस ऐप है ना, सब सही कर देगा, पर याद रखना, उंगली घुमाओ, सर्विस पाओ।